जापान में ये काम बिल्कुल मत करना। अगर जापान में रोड पर आप किसी से ऐसे टकरा जाओ तो फौरन ऐसे झुककर माफी मांग लेना, वरना ये इसे अपनी डिसरिस्पेक्ट समझते हैं। जापान में ट्रेन की खिड़की पर बिल्कुल खड़े मत हो जाना, वरना ये तुम्हें ऐसे ठोक ठोक कर अंदर भरेंगे। जापान में किसी के सामने तुम 90 डिग्री से ज्यादा झुके तो वो आपके पैरों में झुक जाएगा, क्योंकि 90 डिग्री से ज्यादा झुकने पर ये अपनी बहुत बड़ी गलती मानते हैं। जापान के टॉयलेट में बच्चों को लेकर बिल्कुल मत जाना, क्योंकि वहाँ बाथरूम में बच्चों के लिए ऐसी सीट बनी होती है जिस पर बैठकर बच्चा तुम्हें घूरता रहेगा। जापान में जाकर इन बेड पर तो बिल्कुल मत लेट जाना, वरना तुम किसी और चीज के लिए ही वायरल हो जाओगे।